हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर आर्यन आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एस फ्लूर 5 कोल्ड टैबलेट के बारे में। आज हम जानेंगे इस टैबलेट के बेनिफिट्स, यूज, डोज एवं साइड इफेक्ट के बारे में। उससे पहले दोस्तों, दवाइयों के बारे में जानकारी पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी वाले भी बटन को दबाएं, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, एस फ्लूर 5 कोल्ड टैबलेट जिसे जीएमपी कंपनी बनाती है, जिसकी 10 टैबलेट की प्राइस 90 रुपये होता है, जो कि आपको आसानी से मेडिकल स्टोर में मिल जाएंगे। दोस्तों, इस टैबलेट के कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इस टैबलेट के अंदर एसाइक्लोफेनेक 100 mg, पैरासीटामोल 325 mg, फेनिलिफ्राइन हाइड्रोक्लाइड 5 mg, सिट्रीजिन हाइड्रोक्लाइड 10 mg तथा कैफीन 25 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। दोस्तों, ये एक एंटी कोल्ड टैबलेट है जिसका उपयोग हाथ पैर में होने वाले दर्द, कमर दर्द, उसके अलावा मौसम परिवर्तन के कारण सर्दी, खांसी, बुखार, इन सब कंडीशन में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। या किसी भी प्रकार का एलर्जी, हाथ पैर दर्द, कमर दर्द, घुटनों का दर्द, नसों का दर्द, इन सब में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों, इस टैबलेट के डोज के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, डोज डॉक्टर पेशेंट की कंडीशन को देखकर डिसाइड करते हैं। वैसे कॉमन डोज की बात करें तो एडल्ट व्यक्ति में एक टैबलेट सुबह तथा एक टैबलेट शाम खाना खाने के बाद उपयोग में ले सकते हैं। उसके अलावा बच्चों में बात करें तो ये आधी टैबलेट सुबह तथा आधी टैबलेट शाम उपयोग में दे सकते हैं। दोस्तों, इस टैबलेट की प्रिकॉशन यानी सावधानी के बारे में बात करें तो इस टैबलेट का उपयोग किडनी, लीवर, हार्ट, डायबिटीज, हाइपरटेंशन के पेशेंट इस टैबलेट का उपयोग अपने से न करें। उपयोग करने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। उसके अलावा प्रेग्नेंट तथा ब्रेस्ट फीडिंग महिलाओं को इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। यदि उपयोग कर रहे हो तो डॉक्टर की निगरानी में ही उपयोग करें। दोस्तों, अब लास्ट में जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। यदि दोस्तों इस टैबलेट में उपस्थित कंटेंट से यदि आपको एलर्जी है तो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं, जैसे कि खुजली, लाल चकत्ते, उल्टी, मतली, हेडेक, सिर दर्द, पेट दर्द, गैस, अपच, कब्ज, ऐसा कुछ दिखे तो इस टैबलेट का उपयोग करना बंद करें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो ये था दोस्तों एस फ्लूर 5 कोल्ड टैबलेट के बारे में कंप्लीट जानकारी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद दोस्तों।